इसको तंग करो, इसको मारो, इसको परेशान करो, धक्का दो, इसको परेशान करो इसको, और इसको फिर एकदम खोलो। कैसे करेगी? कैसे करा इसने? अब इसको परेशान करो, मारो, धक्का दो, कोई फर्क नहीं साला। जितना मर्जी मारो, जितना मर्जी कह लो कि साले तू कुछ नहीं कर पाएगा जिंदगी में, तू कुछ नहीं कर सकता, तेरी जिंदगी खराब है, तुझे मर जाना चाहिए, तेरे माँ बाप ने तेरे ऊपर पैसा खराब कर दिया है, तूने अपने माँ बाप का पूरा पैसा खराब कर दिया, पूरी जिंदगी खराब कर दी, मारते रहो कि तेरे बस की कुछ नहीं है। परंतु फिर इसे खोलो, इस पर कोई फर्क नहीं पड़ा, कुछ फर्क नहीं पड़ा, ये बिल्कुल शांत है और ये फुफकार रहा है सांप की तरह, खोलते फुफकारा इसने। तो जिंदगी में कुछ भी हो जाए तो शांत रहकर मेहनत करते रहो, और मेहनत इतनी खामोशी से करो कि सफलता शोर मचा दे और एक दिन सब कुछ तुम्हारे कदमों में हो।